अरे बड़े भैया जल्दी बाहर आओ देखो पहले। अरे तू क्यों इतना बावड़ा हो रहा है? जो कोई आएगा अंदर आ जाएगा। भैया अगर वो अंदर आ गए तो आपको रोड पे सोना पड़ेगा। अरे यार वो ऑटोग्राफ लेने आएंगे, रुक जा मैं देखता हूँ। अबे कौन साला कुत्ते की तरह भौंक रहा है साला? अरे अरे भैया जी आप कब आए? अभी अभी आए हैं। ये कुत्ता कौन भौंक रहा था अभी? पता नहीं भैया जी कौन था, हम भी उसी को ढूंढ रहे हैं। अच्छा हमको लगा तुम हो। अरे ये पानी कहाँ से बह के आ रहा है? क्या बहादुर घोड़े ने मुत लिया?